Dear students, today we are going to read the poem The Laburnum, written by Mira O'Brien. The Laburnum is a very beautiful poem celebrating nature. So nature को celebrate करती हुई एक बहुत खूबसूरत imagery प्रस्तुत करती हुई बहुत अच्छा सीन क्रिएट करती हुई ये पोएम है। और जो टाइटल है पोएम का द लिबर्नम, तो द लिबर्नम एक ट्री है जिसमें ब्यूटीफुल येलो कलर के फ्लावर्स कलियां खिलती हैं और बहुत खूबसूरत ये पेड़ है। और क्या खासियत है इस पेड़ की वो पढ़ते हैं। पहले इंट्रोडक्शन भी थोड़ी रीड कर लें। द इंग्लिश पोएट जॉन कीट्स सैड, सो जो इंग्लिश पोएट हैं जॉन कीट्स, उन्होंने कहा था अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज़ अ जॉय फॉर एवर। सो बहुत ही मशहूर फ्रेज़ है, अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज़ अ जॉय फॉर एवर, कि खूबसूरती भरी चीज़ हमेशा के लिए जॉय देती है, खुशी देती है। नेचर का जो नेचुरल सीन हम देखते हैं, हम कई बार हमेशा हमारे मन में एक छाप छोड़ जाता है। सो डू यू एग्री, कि आप मानते हो, आप सहमत हो इस बात से? सो रीड दिस पोएम इन प्रेज ऑफ अ लेबनम ट्री। और ये जो पोएम है लेबनम ट्री की प्रेज में, तारीफ में, इसको पढ़ो। विच शेयर्स इट्स एबंडेंट येलो ह्यूड ब्लॉसम्स। और ये ऐसा पेड़ है जो अपनी एबंडेंट, बहुत ज़्यादा जो भंडार है इसके पास येलो ह्यूड, येलो कलर की ब्लॉसम्स का, कलियों का, उसको शेयर करता है, बांटता है विद ऑल हु पास बीनीथ इट। उन सब लोगों के साथ जो इसके नीचे से गुजरते हैं, उन सबको ये सौगात देता है अपने पीली कलियों की, फूलों की। और एक बहुत अच्छा विज़न क्रिएट होता है जब आप इस पोएम को पढ़ते हो। सो लेट्स रीड द पोएम। जस्ट डाउन द रोड फ्रॉम वेयर आई लिव a lone laburnum grows. It does not advertise itself, unlike the cawing crows. But like the cawing crows, you'd say, there's nothing to this tree. Its height is unremarkable, its leaves so ordinary. और क्या करें कि जस्ट डाउन द रोड, थोड़ा सड़क पे आगे जाके, वेयर आई लिव, जहाँ पे मैं रहता हूँ, अ लोन लेबर्नम ग्रोज, एक लोन अकेला लेबर्नम ट्री जो है वो ग्रो करता है, वहाँ पे उगा हुआ है। इट डज़ नॉट एडवर्टाइज इटसेल्फ, वो खुद को एडवर्टाइज नहीं करता, अपनी मशहूरी नहीं करता, अपनी एडवर्टीजमेंट नहीं करता। अनलाइक द काइंग क्रोज, सो काइंग क्रोज की तरह वो नहीं है। जो क्रोज हैं, जो काम हैं, जो काम काम करते रहते हैं, ऐसे चीखते रहते हैं, अपनी और ध्यान आकर्षित करने की कोशिश करते हैं, अपनी एडवर्टाइजमेंट जैसे करते हैं। तो लेकिन ये जो ट्री है बिल्कुल शांत रहता है, ये कोई चिल्ला के अपनी तारीफ नहीं करवाना चाहता, अपने आप को एडवर्टाइज नहीं करवाना चाहता। बट लाइक द कॉइंग क्रोज यूड से, लेकिन आप कहोगे जो कॉइंग क्रोज हैं, जो काम काम कर रहे हैं, कहाँ हो, सो उनकी तरह देयर इज़ नथिंग टू दिस ट्री, इस ट्री में कोई खासियत तो नहीं है। इट्स हाइट इज़ अनरिमार्केबल, और इसकी जो हाइट है वो भी अनरिमार्केबल है, कुछ खास नहीं है, कुछ ज़्यादा लंबा नहीं है। इट्स लीव सो ऑर्डिनरी, और इसके जो पत्ते हैं वो भी बड़े ऑर्डिनरी हैं, बड़े सादे हैं, बड़े सिंपल हैं। But comes the summer, golden light is trapped within the tree. In May, the crystallized sunbeams break out for all to see. The thundery grey sky casts its gloom on everything in sight, but the little tree is quite untouched. It burns with topaz light. और क्या कह रहे हैं, बट कम्स द समर, लेकिन जब समर आती है, समर सीजन आता है, गोल्डन लाइट इज ट्रैप्ड, सुनहरी रोशनी जैसे ट्रैप हो जाती है, फंस जाती है विद इन द ट्री, इस ट्री के अंदर जैसे वो समा जाती है सुनहरी रोशनी। इन मे द क्रिस्टलाइज सनबीम्स, और मई के महीने में ये जो क्रिस्टलाइज सनबीम्स हैं, सो क्रिस्टलाइज जैसे बर्फ़ जम जाती है, सो इस तरह से जो सन बीम, सूरज की जो किरणें हैं, जैसे वो जमी हुई हालत में होती हैं, तो ब्रेक आउट फॉर ऑल टू सी, वो ब्रेकआउट कर जाती हैं, जैसे पिघल जाती हैं और सबको दिखती हैं, सबको नज़र आती हैं। सो एक तरह से ये कह सकते हैं कि जैसे इस पेड़ ने वो स्टोर करके रखी हुई है सन बीम्स जो है, सूरज की किरणों को जैसे बर्फ़ की तरह जमा के अपने अंदर छुपा के रखा हुआ था, और जब मई मंथ आता है तो वो पिघल जाती है जैसे वो, और जो सन बीम्स हैं वो फैल जाती हैं, वो जो रोशनी है, वो चमक है, वो फैल जाती है। द थंडरी ग्रे स्काई कास्ट्स इज ग्लोम, और जो थंडरी गर्जना करता हुआ जो ग्रे स्काई है, आसमान है बादलों से भरा हुआ, वो अपनी ग्लूम, अपना जो दुख है, अपनी जो सैडनेस है, उसको, उसकी परछाई जो है वो फैलाता है ऑन एवरीथिंग इन साइड। जो भी चीज़ नज़र आती है सब पे अपनी परछाई डाल देता है, बादल छा जाते हैं। बट द लिटिल ट्री इज़ क्वाइट अनटच्ड, लेकिन ये जो छोटा सा पेड़ है वो काफ़ी अनटच्ड रहता है, उस पर कोई असर नहीं होता। इट बर्न्स विद टोपाज लाइट, और जो टोपाज जो पीले रंग का हीरा होता है, पुखराज जिसे कहते हैं, सो उस तरह की हीरे जैसी पीली रोशनी
में वो बर्न करता है, वो रोशनी फैलाता है। इस पे कोई थंडर का, कोई दुख का कोई असर नहीं होता, ये चमकता रहता है, अपनी रोशनी फैलाता रहता है। Flowers of sunshine clock the tree and dazzle every eye, and every puff of a wayward breeze drops gold on passers-by. Even the beggar down the street smiles when he sees this tree, and for some moments he can feel a joy that comes for free. और क्या कर रहे हैं, फ्लावर्स ऑफ सनशाइन, ये जो सनशाइन के फ्लावर्स हैं, ये जो सूरज की रोशनी वाले ये जो फूल हैं, क्लॉक द ट्री, ये ट्री को क्लॉक करते हैं, ट्री के ऊपर ट्री को ढक लेते हैं। एंड डेजल एवरी आई, और हर आँख को चकाचौंध कर देते हैं, अपनी तेज़ रोशनी से आँखें लोगों की चकाचौंध हो जाती हैं। एवरी पफ ऑफ ए वेवर्ड ब्रीज, और हर एक जो झोंका चलता है, जो भटकी हुई हवा का, ड्रॉप्स गोल्ड ऑन पासर्स बाय, वो नीचे से गुजरते हुए लोगों पे गोल्ड फैलाता है, फेंकता है, सो सोना फेंकता है जो भी इसके नीचे से गुजरता है। तो ये जो ट्री है हवा के झोंकों के साथ सोने की बौछार करता है। ये जो उसके पीले पीले फूल हैं, कलियां हैं, वो सोने की तरह ही लगती हैं, गोल्ड की तरह ही लगती हैं। और जब आप इसके नीचे से गुजरते हो तो ऐसे लगता है कि आपके ऊपर गोल्ड की वर्षा हो रही है। इवन द बैगर डाउन द स्ट्रीट, यहाँ तक कि जो बैगर है, जो भिखारी है आगे स्ट्रीट पे, सड़क पे, स्माइल्स, वो भी मुस्कुराता है। व्हेन ही सीज दिस ट्री, जब वो इस पेड़ को देखता है तो गरीब व्यक्ति भी अपने आप को अमीर महसूस करता है। एंड फॉर सम मोमेंट्स ही कैन फील, और कुछ मोमेंट्स के लिए, कुछ क्षणों के लिए वो महसूस कर सकता है ए जॉय दैट कम्स फॉर फ्री, एक ऐसा जॉय, ऐसी खुशी जो कि फ्री में मिलती है, कोई उस पर मूल्य नहीं है, कोई उसकी कीमत नहीं है। तो हर एक को, चाहे वो भिखारी है, चाहे वो अमीर है, चाहे वो गरीब है, सो सबको अपनी खूबसूरती की सौगात देता है। अपने सोने जैसे जो इसके फ्लावर्स हैं, इसकी जो कलियां हैं, वो उन पे उनकी बौछार करता है। सो ऐसा ये ब्यूटीफुल पेड़ है। सो नीचे पिक्चर भी बनी हुई है। सो इट्स अ रियली रियली ब्यूटीफुल पोइम, बड़ी खूबसूरत पोइम है। और यही इसमें मैसेज भी यही है, थीम भी यही है कि जो नेचर है, सो नेचर कोई भेदभाव नहीं करती अमीर गरीब का। सो नेचर एक ऐसी दौलत है जो हम सबको मिलती है। यदि हम समय निकालें नेचर के लिए, अपनी प्राकृतिक चीज़ें देखें, फूलों को, कलियों को, पेड़ों को, इन चीज़ों की ओर हम देखें शांत मन से, तो हमें कैसा सुकून मिलता है, कैसी दौलत मिलती है कि जो जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। सो यही बात पोएट ने इस पोइम के अंदर कही है। सो आई एम श्योर यू वुड हैव लाइक्ड दिस पोइम एज मच एज आई डिड। सो थैंक यू। So we'll meet once again with another poem, with another video. Goodbye till then. Thank you. God bless you. Keep shining like the Lebanon tree. Thank you.